हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास यहाँ पे इन्फिनिक्स का फ़ोन है और आपके फ़ोन पर आवाज़ नहीं आ रही है तो आप लोग यहाँ पे इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए गाइस, मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप लोगों को इस प्रॉब्लम को अपने फ़ोन में सॉल्व करना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको कुछ तरीके बताऊँगा और इन सभी तरीक़ों को आप लोगों को यहाँ पे अपने फ़ोन पर अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले तो आप लोग अपने फ़ोन को एक बार बंद करके ऑन कर लीजिए, यानी कि अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना है। तो उसके बाद यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। या तो फिर दोस्तों आप लोग अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर लीजिए या तो फिर नॉर्मल सा रिबूट कर लीजिए। ओके। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन पर यहाँ पे सबसे पहले अपडेट को चेक करना है। अगर आपके फ़ोन पर यहाँ पे अपडेट आया हुआ है, यानी कि सॉफ्टवेयर अपडेट आपके फ़ोन पर अवेलेबल है, तो आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए। तो जैसे ही आप लोग सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे तो जो भी आपकी प्रॉब्लम आ रही थी वो प्रॉब्लम यहाँ पे आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। और लास्ट में आपको एक बारी आपको अपने फ़ोन पर साइलेंट मोड को भी चेक कर लेना है कि गाइस कहीं आपने अपने फ़ोन को साइलेंट में तो नहीं करा हुआ है जिसके कारण आपको यहाँ पे साउंड में प्रॉब्लम आ रहा है। ओके, तो साइलेंट मोड को भी आप लोग अपने फ़ोन पर चेक कर लीजिए। तो आप लोग इन सभी तरीक़ों को अप्लाई करके अपने फ़ोन में इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।